अगर कंसेंशुअल सेक्स हो बिटवीन टू पार्टनर्स एंड उसको भी लड़की ने बोला कि ये कंसेंशुअल नहीं था, रेप था, सिर्फ उसके बोलने पे, पहले प्रूफ नहीं हो कुछ, उसको भी रेप माना जाएगा? बिल्कुल माना जाएगा, क्योंकि कंसेंशुअल सेक्स पे भी? हाँ, क्योंकि प्रिजम्पशन है हमारे भारतीय साक्ष्य अधिनियम में, पहले एविडेंस एक्ट होता था, उसमें प्रिजम्पशन है कि लड़की ने अगर बोला है कि मेरा कंसेंट नहीं है तो ये माना जाएगा कि उसका कंसेंट नहीं था, प्रिजम्पशन है। तो फिजिकल अगर प्रूव हो गया और लड़की ने बोला कंसेंट नहीं था तो चांसेस हैं कन्विक्शन के बहुत अच्छे।